और आप जैसे लोग जो है, जो नुमाइंदे चुन के जाते, उन्होंने सरकार में कितना प्रेशर से करना। उस दिन भी 4 दिन पहले हम लोग आपसे मिले, तो आज ये जो असेंबली अभी हुई, विधानसभा अधिवेशन हुआ, उसमें आपने अच्छे अच्छे मुद्दे उठाए। बजट पर थोड़ा सा मुद्दा आपने भी उठाए और भी साथियों ने उठाए। थोड़ी तो आवाज जाना चाहिए, लेकिन ये आवाज बुलंद भी होना चाहिए। अभी सरकार जो रूलिंग पार्टी है वो कहती है कि विकसित भारत 2047 उनका एक मिशन है सरकार का, कि इस कंट्री को विश्व गुरु बनाना है, इस कंट्री को बहुत तरीके पर लेके जाना है। और उन्होंने उनकी टैगलाइन सरकार की है कि पूरे देश को अगर बढ़ना है तो विकसित भारत, विकसित महाराष्ट्र उनका कंसेप्ट है। तो हम लोग उसके आगे कहते हैं कि विकसित अल्पसंख्यक भी होना चाहिए। 18% की जो माइनॉरिटीज है वो अगर डेवलप नहीं होगी तो स्टेट कैसे डेवलप होगा और कंट्री कैसे डेवलप होगी। तो इसके लिए सरकार, पॉलिटिकल बातें अलग है, लेकिन डेवलपमेंट की बातों में अगर लाना है तो हम लोग सरकार का जो पैसा डेवलपमेंट में आता है उसमें हमारी हिस्सेदारी बढ़ना ही बढ़ना चाहिए। बजट की भी बात सर अभी हो गई, परसों आपने बात किए थे, 800-900 करोड़ का बजट हुआ। हमने बजट कॉपी मिलवाए साहब, बजट कॉपी मिलवाए, 1054 कोटी का उसमें बजट प्लान दिखाया है और गए साल का दिखाया। आज न्यूज में बात है, लास्ट ईयर 1200 करोड़ का बजट था, उसमें से सिर्फ सरकार ने 25% खर्च किया। महाराष्ट्र स्टेट की बात है। और बहुत बड़ी जो हमारे पर जो इनजस्टिस की बात है, वो आप जैसे लोग इसको बड़ा मुद्दा करके बहुत कर सकते हैं, वो है कि पूरे महाराष्ट्र राज्य का बजट 7.5 लाख करोड़ का है, 7.49 समथिंग करोड़ का है, लाख करोड़। ये 100% आबादी के लिए। अगर माइनॉरिटीज सरकार के रिकॉर्ड से 16% है, 14% है, तो क्या हम 14% के हिस्सेदार नहीं क्यों नहीं बन सकते? हमें 1% भी बजट दिया नहीं जाता है। इसके लिए ऐसा रूलिंग कोर्ट ने देना चाहिए या सरकार ने तय करना चाहिए कि जो भी बजट आएगा उसमें आपको 2% का, 3% का, 5% का बजट दिया जाए। हमारी ये डिमांड बहुत दिनों से है। 2021 से हमने धरने आंदोलन करना शुरू किया। हमारी डिमांड जभी से है कि 5% का तो बजट हमें दीजिए, और हम हर साल पागल जैसा 10,000 करोड़ 20,000 करोड़ सरकार से मांगते, क्या हमारा उतना हिस्सा बनता नहीं क्या? और लेकिन बजट बढ़ाने की बात करते तो 2020 का बजट जो था वो 460 करोड़ के करीब का था। आज रिकॉर्ड पर तो 1200 करोड़ 1000 करोड़ आ रहा है, लेकिन अभी हमारा जो काम है उसको यूटिलाइज करने का काम है। हम लोग मांगने जाना चाहिए, यूटिलाइज करना चाहिए। तो उसके भी पीछे ऐसी स्कीमें हैं कि उसकी स्कीमें अभी और नई पुरानी स्कीमें बंद करके नई स्कीमें लाना चाहिए। इसलिए हमने अभी रोड मैप का एक बुक का या प्रेजेंटेशन भी किए और ये बुक भी हम लोग पब्लिश करेंगे। सभी लोगों को, समाज के जो भी तबके है, पॉलिटिकल तबका है, उलेमा का तबका है, एनजीओ का तबका है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस का है, नए नए सामाजिक कार्यकर्ता जिसको प्लेटफॉर्म भी नहीं है, सबको हम लोग हमारे प्लेटफॉर्म से ट्रेनिंग देना चाहते हैं। जो भी गाइडेंस लगता है हमारे पास जो है वो देना चाहते हैं, जिसके पास जो समाज की ताकत लगती है। और हमारा नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन हम लोग बढ़ा के समाज को जागृति का काम करते हैं। आप आए, बहुत खुशी है। आप इस बात पर आपके कुछ चंद वक्तों में, आपके पास जितना वक्त है, थोड़ी रोशनी डालिए, ऐसी गुजारिश है।